छींक को रोकने की कोशिश जिसने नौजवान की सांस की नाली पंक्चर कर डाली। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि जैसे ही आपको छींक आने लगे तो ऐन उसी लम्हे आपने इसको रोकने की कोशिश की हो? अगर आपने कभी ऐसा किया है तो आप जान लें कि छींक के कुदरती अमल को जानबूझकर रोका जाए तो इस कोशिश में आप वो जान के लाले भी पड़ सकते हैं। इसकी मिसाल हाल ही में सामने आई जब बर्तानिया में एक 30 साला शख्स ने छींक रोकने की कोशिश की और इस नतीजे में पड़ने वाले दबाव के सांस की नाली में सुराख हो गया। इस वाकये के सामने आने पर तिब्बी माहिरीन ने इस हवाले से अलर्ट भी जारी कर दिया है। इंग्लैंड के हॉस्पिटल 9 वेल्स में एक 30 साला नौजवान को लाया गया जो शदीद दर्द में मुब्तला था। डॉक्टर्स ने इनका तिब्बी मुआयना किया तो इंकशाफ हुआ कि इस नौजवान की सांस की नाली में 2 मिलीमीटर का सुराख हो गया है। तहकीक पर यह बात सामने आई कि इसने छींक रोकने के लिए अपने नाक और मुंह को सख्ती से ढांप लिया था। इसके साथ ही अपने मेजबान कासिम को पाकिस्तान के सबसे बड़े डिजिटल मीडिया नेटवर्क ग्लोबलाइज से इजाजत दीजिए और देखते रहिए।